हाय दोस्तों, दिस इज हिमांशु और मैं आज आपको एक मॉनिटर के बारे में बताने वाला हूँ। यह है मिलेनियम का। मैंने इसे खोल के रखा हुआ है क्योंकि आई गेस कि आप सबको इसे खोलना तो आता ही होगा, तो बेकार इसे नहीं दिखाएंगे। इससे मैंने खोल के रखा हुआ है, डिस्प्ले को अलग करके रखा हुआ है। तो यह है इसका सर्किट और यह है इसका लॉजिक कार्ड, LVDS कनेक्टर्स वगैरह। तो मैंने इसको रिपेयर करने की कोशिश की थी। गौर से देखिए, मैं आपको ट्वीजर से दिखा रहा हूँ। मैंने इसे रिपेयर करने की कोशिश की थी, तो आपको मैं दिखाने वाला हूँ। ये जो PWM IC है इसका, शायद आप देख पा रहे हो। तो प्रॉब्लम तो इसके PWM IC में है, लेकिन इस प्रॉब्लम का भी एक प्रॉब्लम है। ये देखिए, ये आम LCD मॉनिटर के ICs है। इसका नंबर देखिए, CR6228 इसका नंबर है, CR6228। ये आम ICs है जो इस तरह के मॉनिटर में लगता है। तो इसमें दिक्कत ये है, ये नया ICs है जो मेरे पास स्टॉक में है। तो इसमें दिक्कत ये है कि इसके ऊपर का जो नंबर है वो कंपनी ने इसको मिटा दिया है इसको, ताकि आप इसको रिपेयर ना कर पाए। तो मैंने ये कॉमन ICs है, यही लगता है ज़्यादातर सर्किट पे। तो इसे मैंने लगा के देखा था, इसे काम नहीं कर रहा है। तो इसका ओरिजिनल IC क्या है वो मुझे पता नहीं चल रहा, तो मैं इसे रिपेयर नहीं कर पा रहा हूँ फिलहाल। तो मेरे पास इतना टाइम भी नहीं है कि मैं इसका ज़्यादा वक्त लगा के ये सब करूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे काम हैं आज। तो मैं सिंपली करने ये वाला हूँ कि इसके जगह एक दूसरा सर्किट, पुराने मॉनिटर का एक सर्किट मेरे पास पड़ा हुआ है। एक साइज में कुछ बड़ा है, ये 12 वोल्ट और 5 वोल्ट का सर्किट है। ये ख़राब मॉनिटर से निकाला हुआ है मैंने, जिसका डिस्प्ले टूट चुका था, कस्टमर का है एक। तो इसी को यहाँ पे फिट करके मैं ये काम शॉर्ट आउट करके भेज दूँगा। तो देखिए, मैंने इसमें फ़िलहाल क्या क्या किया है आपको बता देता हूँ। इसका जो सॉकेट है इस तरफ लगा हुआ, सॉकेट को निकाल के मैंने यहाँ पे लगा दिया है, यहाँ पे लगा दिया है। आपको पीछे से भी दिखा देता हूँ। ये जो सॉकेट है इसमें स्क्रू के ज़रिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है, ये वाला। और इसके ऊपर में मैंने ग्लू गन के ज़रिए मैं ग्लू लगा दिया है। ये काफ़ी काम की चीज़ है, आप एक ख़रीद लीजिए, हो सके तो मैं लिंक भी दे दूँगा। तो इसके बाद इसके कनेक्टर्स को मैंने ऐसे कनेक्ट करके इसे बाहर निकाल लिया है। तो इसको यहाँ पे मैं अकॉर्डिंगली इसे कनेक्ट कर दूँगा, और ये यहाँ पे अच्छी तरह से बैठ जाए इसके लिए मैंने कटर के ज़रिए ये उभरा हुआ जो इसमें स्क्रू का जगह है इसको काट दिया है। इसको भी थोड़ा सा काट दिया है, सिंपली काट के इसको अलग कर दिया है। तो अब ये यहाँ पे ऐसे बैठ जाएगा। थोड़ा सा इस हिस्से की वजह से मुझे परेशानी हो रही है, तो मैं इसको भी काट दूंगा। कटर ले लीजिए, ये कोने का हिस्सा बस काट दीजिए, कट गया। इससे कोई नुकसान नहीं होगा आपके सर्किट को। और यहाँ पे आप बिठा दीजिए इसको, ऐसे बैठ जाएगा। हाँ, एक ज़रूरी बात, ये सब काम करने से पहले ये जो आपका बड़ा सा कैपेसिटर है इसको आप डिस्चार्ज ज़रूर कर लीजिए। मैंने कर लिया है। ऐसे सिंपल सा बल्ब लीजिए, बल्ब के दोनों सिरों को, ये जो 2 तार निकाला हुआ है इससे सिंपली आप इसमें टच कर दीजिए, ऐसे डिस्चार्ज हो जाएगा। तो ये सब करने के बाद ये सर्किट आपके काम करने के लिए सेफ रहता है, नहीं तो आपको बहुत बड़ा झटका लगेगा। इतना झटका आपको सहना नहीं पड़े, इसलिए मैंने आपको ये चेतावनी दे दी है। तो आप करना ये है, इसमें आपको AC के कनेक्शंस इसमें लगा देने हैं अकॉर्डिंगली, जहाँ पे आपका पॉजिटिव नेगेटिव ये सब देख के इसको यहाँ पे एज इट इज़ लगा देना है। और उसके बाद यहाँ से आपका आउटपुट निकल रहा है, देख लीजिएगा। यहाँ पे 12 वोल्ट का, ये 12 वोल्ट का है, ये 2 नेगेटिव है, ये 5 वोल्ट का है। तो आप इसको अकॉर्डिंगली
ये जो VGA बोर्ड में, लॉजिक बोर्ड में जो जा रहा है ये सब कनेक्टर्स, तो इसको मैंने छाट लिया था पहले ही। तो ये दो 12 ग्राउंड है काला वाला, ये लाल वाला जो है ये 12 वोल्ट के लिए है और ये डिम के लिए है। तो मैंने पहले इन दोनों को कनेक्ट करके देख लूँगा और आपको भी दिखा दूँगा। एक छोटी सी ट्रिक आप भी इस्तेमाल कर पाएंगे जब कभी ऐसे डिसोल्डर करना पड़े थोड़े बड़े बड़े, तो इसमें ये आपका जो 30 वाट का या 25 वाट का जो सोल्डर है ये काम नहीं आता। तो इसके नीचे जो आपका एक बल्ब होता है, इसके नीचे का बल्ब जो है उसको आप हटा दीजिए, तो इसका जो हीटिंग कैपेसिटी है थोड़ा बढ़ जाता है। तो मैंने देखिए आप, ये नहीं जल रहा लेकिन ये गर्म हो रहा है, तो आपको पता चल गया होगा। मैंने ये जो बल्ब है ये इसको मैंने हटा दिया है, तो आप भी ये कर पाएंगे। तो देखिए बेसिक कनेक्शन इसके कर दिए हैं मैंने। जो AC इनपुट है वो मैंने लगा दिए हैं और DC 12 वोल्ट का जो मेन आउटपुट है वो भी मैंने लगा दिए हैं। अब बाकी ये इसको हम बाद में लगाएंगे, जो मैंने अलग करके रखा हुआ है। तो इसको सिक्योर कर देते हैं, थोड़ा सा ग्लू लगा के। सिक्योर हो गया है, अब ये निकलेगा नहीं। अब बारी है डिस्प्ले लगाने की। LED डिस्प्ले है, तो मैंने इसको सिंपली यहाँ से कट कर दिया है, इसमें लगा हुआ था, कट कर दिया। तो अब हम इसका पॉजिटिव कौन सा है, नेगेटिव कौन सा है, या डिस्प्ले ठीक है भी या नहीं, ये चेक करके देखते हैं। इसके लिए सिंपल सा तरीका है, ये कोई भी UPS की पुरानी बैटरी ले लीजिए, इसमें 12 वोल्ट शो कर रहा हो भी, इसको ले लीजिए। तो मेरे ख्याल से तो ब्लैक को नेगेटिव होना चाहिए, तो लगा के देखते हैं। नेगेटिव में नेगेटिव, पॉजिटिव, तो देखिए ये जल गया। तो इसमें आपको सिंपली 12 वोल्ट कनेक्ट करने हैं। अब चाहे तो पुरानी जो सर्किट है उसका ये हिस्सा काट भी सकते हैं। ये जो लाइनिंग है, यहाँ का ये हिस्सा कोल्ड साइड है, यहाँ का ये हिस्सा हॉट साइड है। तो आप ये भी कर सकते हैं, यहाँ से सर्किट को काट के आप सीधा 12 वोल्ट का जो इनपुट है वो यहाँ पे दे सकते हैं। ये जो डायोड है इसमें लगा सकते हैं आप। तो ये सब मैं नहीं करूँगा, तो सीधा सीधा इसको यहाँ पे कनेक्ट कर दूँगा, तो ताकि मुझे इसको फिट करने में कोई परेशानी ना हो। मैंने ये पुराना कंप्यूटर का जो पावर स्विच है उसका एक केबल है टूटा हुआ, तो इसको मैं यहाँ पे एक्सटेंड कर दूंगा। एक्सटेंड करके यहाँ पे जोड़ूंगा और यहाँ पे जोड़ दूंगा, तो मुझे काम करने के लिए अच्छी खासी जगह मिल जाएगी इससे, क्योंकि ये थोड़ा लंबा हो जाएगा। देखिए सारे कनेक्शन लगभग हो चुके हैं। ये दो LED का कनेक्शन है, इसको मैंने 12 वोल्ट में लगा दिए हैं, और ये सर्किट का 12 वोल्ट कनेक्ट आउटपुट है, ये इनपुट है। तो इस तरह से ये कनेक्शन बन गया है अभी। तो पहले कनेक्शन देने से पहले एक सीरीज बोर्ड में इसको कनेक्ट करके देखेंगे। ये है सीरीज बोर्ड। अगर आपको इसे बनाना नहीं आता या इसके बारे में ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मैं पिछले वीडियो बना के इसको डाल दूंगा, आप कमेंट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सीरीज में इसे लगा दिया है, इसको मैं प्लग इन करूँगा। ये वाला जो पोर्ट है इसके नीचे मैंने लगा दिया है, स्विच भी दे दिया। तो देख सकते हैं ये काम कर रहा है। तो यहाँ पे नो सिग्नल लिखा आना चाहिए। हाँ ये देखिए नो सिग्नल करके ये आ रहा है, इसका मतलब ये मॉनिटर वर्क करेगा। मॉनिटर काम नहीं कर रहा होगा, मतलब इसमें डिस्प्ले में कुछ नहीं आ रहा होगा। तो ऐसे ये सफ़ेद होता रहेगा। तो इससे कस्टमर को कोई दिक्कत नहीं है, और मेरे पास आज बहुत ज़्यादा काम है, तो इसे मैं ऐसे ही छोड़ रहा हूँ आज के लिए। तो वीडियो भी नहीं बना पाऊँगा, इसके लिए सॉरी। तो मैं इसे कुछ देर के लिए ऐसे ही रहने दूँगा। इसमें मैं CPU का कनेक्शन दे देता हूँ, आपके सामने ही है, और देखता हूँ कि डिस्प्ले आता है कि नहीं।
तो जैसा कि देख सकते हैं इसमें विंडोज़ आ चुका है, आप अच्छी तरह से देख लीजिए, विंडोज़ आ रहा है। इसको मैं अच्छी तरह से पैक कर दूंगा थोड़ी देर बाद, और कस्टमर को इससे कोई दिक्कत नहीं, ये जो सफ़ेद आता रहेगा ऐसे ही, इसको बाद में ठीक कर देंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो देख सकते हैं ये रिपेयर हो चुका है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप ये मॉनिटर ना खरीदें। अगर आपको बजट की चिंता है और बहुत ही कम रेट में चाहिए तो इसके अलावा आप खरीद सकते हैं। मैं आपको ब्रांड दिखा देता हूँ, ये सब खरीद सकते हैं। ये फॉक्सिन का है तो ऐसा ही मिलता है, जेब्रॉनिक्स का भी मिलता है और फ्रॉन्टेक का भी मिलता है। ये सब आप ले सकते हैं, इसमें ये दिक्कत नहीं आती, क्योंकि उसमें आपको कम से कम ये जो आईसी है इसमें आपको ये निशान मिटाता हुआ नहीं मिलेगा, इसमें पूरा मिट गया है। और ये सब रिपेयर होने में मुझे दिक्कत आ रही है। और मैंने ऐसे फॉक्सिन का, जेब्रॉनिक्स का ऐसा बहुत सारा मॉनिटर मैंने रिपेयर किया हुआ है, तो इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आई आज तक। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ये सब ले। ये मिलेनियम का ना ही ले तो बेहतर है, लेंगे तो भी ऐसे रिपेयर हो सकता है। ये आज के लिए इतना ही। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। बाय।